तो भाई इतनी साफ सुथरी करेटा आज मैं आपको लेकर आऊं, ब्रांड न्यू कंडीशन से, जैसी अंदर वैसे बाहर। बताओ भैया डिटेल क्या बनती है? 2017 मॉडल, पर एक बार इंजन भी दिखाते कैसा गाड़ी का अंकित। एक बार दिखा दूं? दिखाओ दिखाओ, फैमिली को दिखाओ, तो कोई चीज दिखाओ भाई एक बार मैं आपको इंजन भी दिखाता हूँ गाड़ी का कैसा रहने वाला है। ये देखो, ये स्टैंडर्ड है भाई साहब। स्टैंडर्ड चेक करो भाई, ब्रांड न्यू कंडीशन। आज तक बार कोड लग रहे हैं, आज तक भाई बार कोड अब तक लग रहे हैं। ये कंपनी के साथ की सीलें आती है, वो भी चेक कर लो, यहाँ चेक कर लो, यहाँ चेक कर लो। मैं कह रहा हूँ गाड़ी के अंदर यहाँ से घुसना और पीछे से निकलना, गाड़ी में कोई कमी आ जाए तो गाड़ी फ्री। मतलब नहीं भाई साहब, कोई कमी नहीं आएगी। मेरी गाड़ी कोई भी एक्सीडेंटल नहीं होगी, कोई मीटर डैम्पर नहीं होगा, कोई इंजन रिपेयर नहीं होगा। ठीक है। 2017 मॉडल, सेकंड ओनर, प्योर पेट्रोल, एक रेट है 5,70,000 रुपए की। यदि ले जाओ